अस्सलामुअलैकुम दोस्तों और साथियों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम तीन जो हमारे डे टू डे लाइफ के रोज़मर्रा की ज़िंदगी के जो मसाइल हैं उनके बारे में बात करेंगे कि जिनके लिए हम दवाइयाँ भी खाते हैं, लेकिन जब या तो वो दवाई मिलती नहीं है या काम नहीं करती और फिर हम जाते हैं होम रेमेडीज़ की तरफ कि घरेलू इलाज क्या है। तो ये उस बारे में तीन इश्यूज़ होंगे। एक तो ये है कि आपका जो मुंह से जो आपके बैड ब्रेथ होता है, यानी आपके मुंह से जो बदबू आती है, बुरी स्मेल आती है, एक तो उसके बारे में, ये बैड ब्रेथ इसको कहते हैं। और दूसरा जो है जो रात को सोते हुए खराटे लोग लेते हैं उसके बारे में। और तीसरा जो है वो है कि जो लोगों के होंठ जो हैं वो काले हो जाते हैं। तो ये तीनों इसी ऑर्डर में होंगे। आप चाहें तो तीनों देख लें, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। और अगर आप चाहें तो जो आपका इशू है आप उसके बारे में देख लें। सबसे पहले हम बात करते हैं बैड ब्रेथ के बारे में। अब देखें, बहुत ज़्यादा होता है, बहुत दफ़ा देखा है कि हमारे दोस्त कहते हैं कि मैं जब कहीं पे बात कर रहा था तो लोग जो है मुझसे थोड़ा सा दूर हट गए, तो वो बड़े हैरान होते हैं कि क्या ऐसा हुआ है। तो इसकी बहुत बड़ी वजह होती है कि जब हम बात करते हैं तो अगर हमें बैड ब्रेथ का मसला है, अगर हमारे जो हमारा स्मेल आती है, हमारे सांस में से, मुंह से जो हवा निकलती है, तो लोग फिर इस चीज़ को बड़ा माइंड करते हैं, उनको बुरा लगता है। तो ये होता क्यों है? आमतौर पे ये होता है दोस्तों कि हमारी बड़ी एक पक्की रूटीन है कि हम खाना खाते हैं, कोई मीठी चीज़ खाते हैं, कोई खट्टी चीज़ खाते हैं, कुछ भी खाते हैं, तो उसके बाद हम अपने मुंह में कुल्ली नहीं करते। हम ये समझते हैं कि बस हमने खा लिया तो वो खाना आगे चला गया। ऐसे नहीं होता दोस्तों। बहुत दफ़ा ये जो खाने के टुकड़े हैं ये आपके दांतों के दरमियान जो जगह होती है वहाँ पे फंस जाते हैं, और वहाँ पे जो बैक्टीरिया होते हैं वो जब इनको इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद जन्म लेता है वो बैड ब्रेथ या वो बदबू या बुरी बू जो है वो आती है आपके मुंह से। इसी तरह से बाज़ औक़ात हम बड़ी जल्दी में जब टूथ पेस्ट इस्तेमाल करके टूथ ब्रश करते हैं तो उस वक़्त भी बहुत सारा खाना जो है हमारे दांतों के दरमियान रहता है, जो वजह बनता है इस चीज़ की। और ख़ास तौर पे जब हम अपनी ज़ुबान जो होती है, हम उसको आमतौर पे अक्सर मैंने वीडियो में अब जिक्र किया है कि मार्केट से स्क्रैपर मिल जाते हैं कि जिसकी वजह से आप अपनी ज़ुबान को साफ़ कर देते हैं, लेकिन जब आप ऐसा नहीं करते तो वहाँ पे भी खाने के काफ़ी सारे ज़रात रहते हैं, और जब वो जरासीम होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, वो उनको इस्तेमाल करते हैं, तो उसके नतीजे में बैड ब्रेथ जो है वो पैदा होता है। तो इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके मुंह से ऐसी कोई बुरी स्मेल ना आए तो आपने पहला क्या काम करना है कि आपने इन दो चीज़ों का ख्याल रखना है कि आप ब्रश करने के बाद भी अपने दांतों के दरमियान जो खाना फंसा होता है उसको निकालें, फ्लॉसिंग के ज़रिए या किसी भी ज़रिए से। तो घरेलू टोटका क्या है? घरेलू टोटका ये है कि ऑयल्स होते हैं जिसको हम कोल्ड प्रेस ऑयल क्या होता है? जैसे कोकोनट यानी नारियल का तेल, या जो ये तिल का सेसमे जो ऑयल होता है कि जिसको बहुत ज़्यादा मशीनों पे ना बनाया गया हो, उसको आप मुंह में डालें और उसके बाद आप 5 से 10 मिनट के लिए मुंह में उसको घुमाएं हर तरफ, और उसके बाद उसको थूक दें। तो एक तो इस तरीके से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है कि जो भी वजह बन रही है बैड ब्रेथ की, तो उससे आपको निजात मिल जाती है। उसके बाद दूसरे नंबर पे फिर ये होता है कि आप हर वक्त अपने साथ कैरी कर सकते हैं कि ये जो एक होता है इलायची, कार्डमम, और इसी तरह से एक क्लोव होती है, लौंग। अगर आपको ये मसला है तो आप खाना खाने के बाद कुछ देर के लिए इनमें से कोई एक या दोनों मुंह में रखें और इसका जूस निकाल लें। जूस से मुराद है कि आप इसको, जब आप इसको अपने मुंह में थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो इसमें से जो चीज़ निकलेगी वो भी ना सिर्फ आपके बैड ब्रेथ से आपको निजात दिलाएगी, बल्कि आपका जो खुराक का हाजमा है उसको भी इसलिए बेहतर कर देगी कि बहुत दफ़ा जब आपके दांतों का कोई मसला नहीं है लेकिन इसके बावजूद बैड ब्रेथ आ रही है, इसका मतलब है आप खाना ज़्यादा खा लेते हैं और वो खाना हजम नहीं होता पूरा, और वहाँ पे आपकी आंतों में पड़ा रहता है, और उसमें से जो स्मेल आती है वो फिर आप मुंह से निकालते हैं, जिससे लोग काफ़ी आपसे नाराज़ हो जाते हैं। तो ये करें। और सबसे आखिरी टोटका घरेलू ये है कि नाश्ते से पहले सुबह सुबह जो अमरूद के पत्ते होते हैं वो 2-3 पत्ते लें, उनको ज़ाहिर है धोने के बाद ताज़ा पत्तों को चबा लें अच्छे तरीके से, बेशक बाद में उसको स्पिट आउट कर दें, और उसकी वजह से भी जो अज्जा आपके मुंह में जाएंगे तो आपको वो आपकी सांस की जो स्मेल है, बुरी बैड ब्रेथ है, आपके मुंह से आने वाली ये जो बुरी, यानी कि एक ऐसी जिसके अंदर स्मेल होती है, बदबू होती है, तो उससे आपको निजात देगी। दोस्तों दूसरे नंबर पे जो है उसे हम कहते हैं स्नोरिंग अंग्रेजी में, और उर्दू में कहते हैं खराटे लेना। खराटे लेना ना सिर्फ ये कि आपकी फैमिली के लिए बड़ा मसला होता है क्योंकि उनकी नींद डिस्टर्ब होती है जो आपके साथ उसी कमरे में सोते हैं, बल्कि ये आपकी अपनी सेहत के लिए ख़तरनाक है अगर आपको स्नोरिंग का मसला है। इसकी वजह से लोगों को शुगर ज़्यादा होती है, दिल के बीमारियां ज़्यादा होती हैं, ब्लड प्रेशर का मसला ज़्यादा होता है, और एक और मसला होता है जिसको हम कहते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, कि ये लोग सारी रात सांस इनका बंद होता है बार बार, तो इनकी आंख खुलती रहती है, नींद ख़राब होती रहती है, जिसकी वजह से ये अगला सारा दिन जो है बड़े स्ट्रेस में रहते हैं।
इसकी 3 मेन बड़ी वजह होती है। बहुत सारे लोग जब बहुत ज़्यादा थकावट का शिकार होते हैं तो उस वक्त उनको बहुत ज़्यादा स्नोरिंग होती है, तो कोशिश करें कि दिन में भी थोड़ा बहुत रेस्ट लाजमी करते रहें अगर आप कोई मुशक्क़त वाला काम करते हैं। इसी तरह से जब आप सीधे सोते हैं अपनी कमर पे, यानी कमर के बल सोएंगे, तो उससे क्या होता है कि आपकी जो ज़ुबान है और इसके ऊपर एक जिसको हम सॉफ्ट पैलेट कहते हैं, तो वो पीछे की तरफ जहाँ से आपका सांस अंदर जा रहा होता है, तो उस रास्ते को रोक देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको स्नोरिंग होती है। तो उसका हल ये है कि आप करवट पे लेटेंगे और ख़ासतौर पे अगर आप लेफ्ट साइड पे लेट जाएं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है। और तीसरी बहुत बड़ी जो वजह है वो है मोटापा या ओबेसिटी। अब ओबेसिटी भी जब लोगों की डबल चीन बनी होती है, यानी उनका यहाँ पे अलहदा से एक चीन बनी होती है, तो इनके बारे में कहा जाता है कि इनको स्नोरिंग ज़्यादा होती है, तो इनको चाहिए कि ये अपना वजन ज़रूर कम करें। और घरेलू टोटका क्या है कि अगर आपको स्नोरिंग होती है तो ज़ाहिर है आपने अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करनी है, वरना आप ये कर सकते हैं कि रोगन बादाम, ये आलमंड ऑयल मिलता है, बादाम का ऑयल मिलता है मार्केट से, बड़ा सस्ता है, तो रात को सोने से पहले 2 कतरे दोनों साइड पे डालें तो इससे आपको फ़ायदा हो जाएगा। इसी तरह से एक चाय होती है बड़ी ही ज़बरदस्त, वो चाय आपने कैसे बनानी है कि दिन में 1 दफ़ा पिएंगे। आप एक काम करें कि एक जो बड़ा चम्मच है, टेबल स्पून फुल, वो अदरक का लें, एक जो चम्मच है वो आपने काली मिर्च जो होती है ब्लैक पेपर वो लेनी है, और 2 से 3 आपने क्लोव्स लेने हैं, ये जो लौंग होते हैं वो ले लें। और इसी तरह से जब ये चाय बन जाए तो इसमें आप, यानी थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो इसमें आप हनी भी शामिल कर लें। तो इसकी वजह से ये जो चाय बनती है, ये चाय जब अगर आप दिन में पिएंगे तो इससे भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल जाता है, और इसकी वजह से आपको जो स्नोरिंग है या आपको ये जो खराटे लेने की बीमारी है, इसमें बहुत सुकून और बचत मिलती है। तीसरा और आखिरी मसला जिसकी वजह से बहुत सारे लोग परेशान होते हैं वो होता है डार्क लिप्स का। बहुत सारे लोग जो पानी ज़्यादा नहीं पीते, सिगरेट ज़्यादा पीते हैं, या फिर वो बार बार अपने होंठों के ऊपर ज़ुबान को फेरते हैं या होंठों को आपस में टकराते हैं, जिसे लिप्स मैकिंग कहते हैं। तो ये वजूहात होती हैं आम तौर पे लोगों का जो लिप्स है, जो होंठ है, उनका रंग जो है वो काला हो जाता है, क्योंकि मेलानिन नामी एक जो पिगमेंट है वो ज़्यादा पैदा हो जाता है। अब आप अगर चाहते हैं कि आपके होंठ जो काले हो चुके हैं आप उनको कुदरती तरीके से बेहतर कर लें, तो उसके 2 तरीके हैं। उसमें एक तो ये आप कर सकते हैं कि एक जो चम्मच है वो लेमन जूस लें, छोटा चाय वाला चम्मच, और एक ही चम्मच जो है वो आप हनी लें, यानी शहद लें। और मैं हमेशा शहद के बारे में बात करता हूँ कि जब भी आपने मार्केट में शहद लेने जाना है तो आपने सबसे अच्छे वाला शहद लेना है, ये ज़रूरी चीज़ है। उसके बाद इनको आपस में मिक्स करके तो आप अपनी जो रिंग फिंगर है उसकी मदद से इनको होंठों पे लगाएं, 5 मिनट लगा रहने दें, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता रिंग फिंगर से ही इनको बड़ा सॉफ्ट तरीके से, जेंटल तरीके से आप इसको साफ कर लें। आप देखेंगे कि अगर आप ये करते हैं रोज़ाना तो 2 से 3 हफ्ते में आपके जो होंठों का रंग है वो बेहतरी की तरफ चला जाएगा, और जो काले रंग के होंठ हैं आपके वो बेहतर हो जाएंगे। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका भी तकरीबन इससे मिलता जुलता है कि आपने एक लिप मास्क बनाना है। वो कैसे बनाना है कि आप थोड़ी सी, यानी बहुत ज़्यादा ना हो, थोड़ी सी आप हल्दी लें, टर्मेरिक लें, और इसी तरह से उसमें 2-4 कतरे आप रोज़ वाटर, अर्के गुलाब के डाल लें, और थोड़ी सी उसमें मलाई डाल लें। कोशिश करें मलाई मिल जाए तो अच्छी बात है, वरना थोड़ा सा आप दूध डाल सकते हैं। तो उसको आपस में मिक्स करके एक पेस्ट सा बन जाएगा। अब इस पेस्ट को आप अपने होंठों पे लगा लें और 10 मिनट तक लगा रहने दें। 10 मिनट के बाद आपने ठंडे पानी से इसको साफ कर देना है या धो देना है। तो ये भी वो अमल है कि जिसके नतीजे में आपके जो डार्क लिप्स हैं वो 2 से 3 हफ्ते में वो उनका जो रंग है वो तब्दील होना शुरू हो जाएगा, और इनका आपको कोई नुकसान भी नहीं है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने 3 जो इश्यूज थे उन पे बात की, और कोशिश हमने यही की कि जो घर में हम इनको इस तरीके से इलाज करें कि जिसका नुकसान भी ना हो और उसका इलाज भी हो जाए। आपको पता है दोस्तों, इस चैनल पे इस तरह की वीडियोस मिलती रहती हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई वीडियो आपको अच्छी लगती है तो दोस्तों रिश्तेदारों से शेयर करने के लिए नीचे शेयर का ऑप्शन है, उसको क्लिक करेंगे तो कॉपी लिंक आ जाएगा। लिंक को कॉपी करें और कहीं भी किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर कर दें। आप अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। अल्लाह ताला आपको और आपकी फैमिली को हर किस्म की बुराई, बीमारी और आजमाइश से महफूज रखें।